व्यूवर्स, वेलकम टू आवर चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। ठंड का सीज़न स्टार्ट हो गया है और बच्चे को ठंड बहुत जल्दी लग जाती है, तो हम आपके लिए एक ऐसी होम रेमेडीज लेके आए जो दादी नानी सालों से यूज करी है। मैंने खुद भी यूज किया अपनी बेटी के लिए और मुझे बहुत फ़ायदेमंद लगी है। वो ठंड बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। चलिए आपके साथ शेयर करते हैं। आगे वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। होम रेमेडीज बनाने के लिए हमें 3 चीज़ों की ज़रूरत होती है जो कि हमारे किचन में अवेलेबल होती है हमेशा। फर्स्ट है लहसुन, सेकंड है अजवाइन और थर्ड है नमक। तीनों से मिलकर हम ये होम रेमेडीज तैयार करते हैं। चलिए इसमें लहसुन और जमाइन और सादा नमक अरे कुल्ली ले आएगा मत तबा लाल बनानी नमक गिर के इसमें भी थोड़ा सा आड़ तपन दो इसमें ये भी इसमें पानी दे दिया। ये हो गया बाहर इसी अकली ठंड लग रही हो बालक कर तो दे दियो बालक से चाय के छलने में को छाड़ दो। ये बन गया डबका। ये बच्चे को रात को सोते टाइम पिला दो। बालक ने 2 दिन सुंदर दे दो बालक की साई नमूनिया हो रहा है वो दबे ठीक तो आराम करेगी। सो गाइस, देखा आपने, ये होम रेमेडीज हमारे लिए बिल्कुल फ़ायदेमंद है, हमारे बच्चे के लिए बिल्कुल फ़ायदेमंद है। इसमें कोई भी केमिकल वगैरह कुछ नहीं है। ये हमारे देसी तरीका है जो अगर आपके बच्चों को भी ठंड लगी है तो पहले की तरह उसे तंदुरुस्त बनाएं, सेहत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।